بسم الله الرحمن الرحيم. آداب. اگر آپ نے دیکھو ایک لمحہ پہلے میں فون میں مصروف تھا اور اگر عائشہ اس کو ایڈٹ نہ کر دیں تو عائشہ آہستہ آہستہ شور کر رہی تھی کہ میں فون پہ کیا کروں. دس از اے سانگ کال ہارٹ بریک ہوٹل. ہارٹ بریک ہوٹل ہوٹل. اینڈ دی ورڈز گو ویل سنس مائی بیبی لیفٹ می آئی فاؤنڈ نیو پلیس ٹو ڈویل. اٹس ڈاؤن ایٹ دی اینڈ آف لونلی اسٹریٹ ایٹ ہارٹ بریک ہوٹل. یو میک می سو لونلی بیک ایٹ سو لونلی. اینڈ آلدو اٹس آلویز کراؤڈیڈ یو اسٹل کین فائنڈ سم روم where broken-hearted lovers do cry away their gloom. Well, the bellhop's tears keep flowing, and the desk clerks dressed in black. Well, they've been so long on lonely street, they're never gonna look back. You know, if your baby leaves you, and you got a tale to tell, just take a walk down lonely street to Heartbreak Hotel. Well, since my baby left me, well, I found a new place to dwell. Well, it's down at the end of Lonely Street, that Heartbreak Hotel where I'll be. I'll be just a lonely baby. Well, I'm so lonely. Why do women take heartbreak, and some men? Some or all? Well, some woozy men take heartbreak, if there is such a thing, so seriously. And why can't they just get over it? When you're talking about heartbreak, it's difficult for some people to move on. It takes time. But then there are also this one lot who just gets into serious depression for years and years and years and years. At least for a few months. Not few months, I'm talking about years. Some go for a few months, nervous breakdown. And some go for a few hours, and some go for a few minutes. So I think it depends from person to person would differ. Kam angrezi mein kahan se aa gaya bhai? I don't know. Aapne angrezi start ki, inhone angrezi start ki. Main mujhe angrezi bolni hai, kamzor hai meri angrezi bol raha hai. Jekar lekin agar aap heartbreak ki hamari society mein ho na, rona peetna bahut hai. Dil jab toot gaya. Rona peetna bahut hai. ہماری چیز تو انگریزی گانا ہے. انگریز گانا بھی رونا پیٹنا بڑا نہیں ہمارے جیسے بہت اچھا. خیر ٹھیک ہے, ہاں میں اگری کرتی ہوں. امریکن یو گورے سب روتے ہیں, لیکن ہماری سوسائٹی میں اگر دیکھا جائے نا تو ایک تو ریلیشن شپ میں الزام ہمیشہ مرد پہ ڈالا جاتا ہے. ٹھک آدمی ہمیشہ کمینہ ہوتا ہے. آدمی نے کچھ کیا غلط ہوگا, تو ہی غلط ہے, تو ہی کمینہ ہے. ہاں تم ہوئی ایسے, تم نے یقیناً کسی اور عورت کے ساتھ تمہاری انوالومنٹ ہوگی, اس وجہ سے تم نے لڑکی کو چھوڑ دیا. ٹھیک ہے, لیکن وہ یہ نہیں دیکھتے کہ لڑکی کی پوائنٹ آف ویو سے کیا کیا غلطیاں تھیں. لڑکی کی پوائنٹ آف ویو سے ہی کیا کیا غلطیاں تھیں؟ نہیں سے ہی نہیں, ان کی طرف سے بھی. میرا فوکس بھی پہ زیادہ ہے. میں یہ اب زیادہ وہ نہ کرے کہ میں عورتوں کی بالکل خلاف ہو جاؤں, لوگ سمجھے کہ میں ہمیشہ عورتوں کے خلاف ہی بولتی ہوں. لیکن ہمارے سوسائٹی میں جو ہے, ایک تو رونا پیٹنا بڑا ہوتا ہے, مردوں پہ الزام چلا جاتا ہے تم نے عورت کے ساتھ ظلم کیا ہے, تم نے اس کے ساتھ چیٹنگ کیا ہے, اس وجہ سے دیکھو بیچاری, ہائی بیچاری لڑکی. چیٹنگ پہ بھی کس دن بات کریں گے؟ ہاں بالکل, ہائی بیچاری یہ, ہائی بیچاری وہ. اچھا ایک تو وہ ہوتا ہے, پھر سوسائٹل والے پریشر زیادہ تھے, پھر آپ کے دوست احباب جو جن کے ساتھ آپ ہینگ آؤٹ کرتے ہیں وہ بھی. اب آپ کو پتا ہوتا ہے کہ ان کا بریک اپ ہو گیا یا ان کی شادی اینڈ اپ, اور پھر سب سے اسٹوپڈ کوشچن پتا چلا بڑا افسوس ہوا. بھائی کس چیز کا افسوس ہوا؟ آپ کیوں اس کی وہی زخم کو ریز رہے ہیں؟ ہاں یار زخم کو ریزنے کی بات ایسی جگہ لے کے جا رہی ہوں جہاں میرا پٹنا لازم ہے. ٹھیک ہے, ایک تو ہوتا ہی ہے کہ اگر آپ کی ڈیوورس ہو جائے یا کسی قسم سیپریشن ہو جائے تو آپ کے دوستوں کی بیویاں فوراً تھریٹن فیل کرتی ہیں, کیونکہ وہ جانتی ہیں کہ بیسکلی ان کے لیے ابھی چھوڑنے کو تیاری بیٹھے ہیں. دے فیل کہ یار یہ پریسیڈنس ہے, اس سے شیئر لیں گے ہمارا, تو وہ فوراً اپنے میاں کو آپ سے الگ کر دیتے ہیں. جو آپ کے 20-30-40 سال کے دوست ہوں گے نا, وہ ایک دم غائب ہو جائیں گے. کیا وہ یار وہ بیوی نے. اچھا پھر وہ مرد اگر خدا نہ خاصا وہ جو دوست ہے وہ عورت ہو تو وہ بیویاں پھر اور وہ جاتی ہیں کہ اب تو یہ سنگل ہوگی, اب تو اور زیادہ ہو جائے گا مسئلہ. آپ گئے چکے. اور دوسری بات جو مرد کے اوپر الزام آتا ہے اس میں پھر سارے سوشل ٹیبوز لگیں گے. جو آپ نے کہا نا لوگ پوچھتے ہیں کہ کیا ہوا, بڑا افسوس ہوا, میں کہتا ہوں کہ یار اگر وہ ریلیشن شپ اتنی ہی میٹھی تھی تو پھر سیپریشن نہ ہوتی. ٹھیک ہے, آبویسلی اس میں کوئی نہ کوئی پرابلم رہی ہوگی. ہاں اور وہ پرابلم ایک سائڈ سے جو بھی ہو وہ ریلیونٹ ہے, مطلب جو بھی پرابلم تھی وہ اختتام کو پہنچی, تو اب تعزیت کرنے کیوں آیا؟ بالکل, مطلب آپ بک اپ کرنا چل بھائی ٹھیک ہے ہو گیا چلے. نہیں نہیں وہ تعزیت نہیں ہوتی ہے, وہ ہوتی ہے کہ ان کو انسائٹس چاہیے, بتاؤ کیا کیا ہوا. اچھا پھر مجھے لگ رہا تھا, مجھے ہمیں لگ رہا تھا. اور ہمیشہ آدمی عورت کی مان عورت. اچھا ہاں مجھے فلاں انسان نے بتایا تھا لیکن اس وقت مجھے صحیح نہیں لگا تمہیں یہ بات بولنا.
मैंने तो नोटिस की थी ये बात है कि मैंने कभी आप लोगों को आपस में आपस में अब क्यों आ रहे अब मतलब वो ना तो क्या नमक छिड़कना जख्म पे उस टाइप का लेकिन एक्चुअल पॉइंट ये है कि हमारे यहाँ रिलेशनशिप्स के मामले में हम हमारी जिंदगी का ऑब्सेशन है रिलेशनशिप्स ठीक है उसको बनाना भी और उसका टूटना भी और जब टूटती है तो हमें हमें बड़ा ड्रामा चाहिए इसी वजह ये नहीं आप समझते कि फालतू टाइम बहुत है हमारे पास फालतू टाइम है हमें सिंपैथी चाहिए होती है लोगों की हाय है उसको भी फना को भी बता दो ताकि वो भी आगे मुझे आपको कोई ज्यादा एक्सपीरियंस आप किसी को जानती हैं जो आप मुझे बाकी में पिटवाएंगे आप मुझे पिटवाने की जो काम कर रहे हो मैं आपको क्यों ना करूं नहीं लेकिन जो है देखिए ना एक तो लोग सिंपैथी बहुत गेन करते हैं ठीक है और एक जो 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 उस सिचुएशन में जो उस सिचुएशन में होते हैं वो चाहते हैं कि सारे दोस्त अहबाब उनको आके पूछें उनको यू नो उनकी वाइनिंग हां उनके थोड़ा सा वो कहते ना कंफर्ट दें उनको कि वो रोए या अपना छोड़ दें हाँ वो अपनी कहानी सुनाएं ठीक है एक ही होता है दूसरा ये होता है कि मैंने रिलेशनशिप अगर एंड होते हैं ना तो वो अच्छे नोट पे एंड नहीं होते हुए देखा बहुत रेयर रिलेशनशिप्स हैं जो मैंने दोनों की ये बड़ा बड़ा दुखी केस है और पता नहीं क्यों हम खुदा हाफिज एक दोस्त की तरह नहीं करते मैं सिर्फ एक हमारी दोस्त हैं मीडिया से उनका ताल्लुक है बड़े अरसे बाद वो अमरीका चली गई छोटा के अगले रोज मिली मैंने उससे पूछा कि यार आपका क्या है वो डिवोर्स हुआ कहती वो तो बहुत पहले हो गई थी क्योंकि हमारे बच्चे भी हैं तो बड़े एज अ फ्रेंड वी मूव्ड आउट और हम अभी भी दोस्तों की तरह मिलते हैं और बच्चे भी सही हैं सब ठीक ठाक है तो व्हाई कैन वी मैच्योर अबाउट इट एग्जैक्टली और वो ये की सेंसिबिलिटी ठीक है यार मेरी आपसे नहीं बनती ना सॉरी ठीक है अगर उस पर्टिकुलर पॉइंट पे नहीं उस पर्टिकुलर पॉइंट पे शायद दोनों की तरफ से एग्रेशन आई है दोनों की तरफ से गुस्सा है दोनों ने एक दूसरे को कुछ गलत बोला हुआ ये वाली चीज सिर्फ आप वाली साइड से आती है फिर मेरे ऊपर इल्जाम डाला ये जो आप जनरलाइज नहीं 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 औरतें नहीं होती मर्द भी करते हैं 98% ऑफ द टाइम जी नहीं इट्स 50-50% जी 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 इट इज खैर नॉट डिस्कोइंग रिलेशनशिप ब्रेकअप वायलेंस में आई एम सॉरी 95% आपकी बिकॉज यू आर अ फ्रेंड तो आई फॉर यू आई विल गो 94.5% थैंक यू फॉर द डिस्काउंट दैट यू ऑफर मी सुपर नहीं आ सकता वो रिलेशनशिप जब एंड होती है तो वायलेंस एंड एग्रेशन always almost always comes from your side phone aise dine ban jati hai daant aur nikal aate hain jeevan nikal aate hain I'm not going to discuss that point with you right now because I know you will keep disagreeing with me it's not that is that what you ji ji aise bhi aata hai ha first question mere upar kuch nahi jayega is waqt main auraton ki taraf se baat kar rahi hu khair aaj tumne kabhi kisi ko kutmari hai nahi galam galoch ki hai dafa ho jao yahan se nikal jao meri zindagi se नहीं बताती हूँ कि एक पर्टिकुलर सिचुएशन थी ठीक है मैंने भी वी एंडेड अप इन अ बैड रिलेशनशिप इट डिडंट वर्क आउट उस पॉइंट पे थोड़ी सी गर्मा गर्मी थी वी वर नॉट टॉकिंग एंड वी स्टिल नॉट गर्मा गर्मी थी बस गर्मी गर्मी थी नहीं गर्मा गर्मी दोनों तरफ से थी अच्छा वो भी गर्म थे या बट इवेंचुअली जब थिंग्स सेटल डाउन एंड व्हेन आई वांटेड टू मूव ऑन विद ऑन अ गुड नोट there was no communication from the other side so by the time the dust settled he was already dead yeah so mera point ye tha ki maine keh raha hu ki aapne uski kutum itni mari mitti ke andar if dust baithi to kuch bacha nahi tha maine kut koi nahi mari acha please let's not go there I am being very honest it was from both sides aggressive thi nahi wo aggressive the yeah ooh I don't believe that please edit this I don't understand what I know it is going on here okay एक तो ये जो गलत पॉइंट पे एंड होता है ना उस पर्टिकुलर सिचुएशन में फॉर मी थिंग्स वर बैड सो वो कम्युनिकेशन नहीं हो पाई थी बट वन थिंग्स व्हेन इट सेटल डाउन एंड व्हेन आई वांटेड इट टू एंड ऑन अ गुड नोट देयर वाज नो रिस्पांस फ्रॉम द अदर साइड ठीक है तो मेरा पॉइंट ये है कि या मूव्ड ऑन एंड देन इवेंचुअली आई मूव्ड ऑन एंड आई एम श्योर ही मस्ट हैव मूव्ड ऑन टू बट एक तो ये होता है दूसरा जो मैं आपको एंगल बताती हूँ ना लोगों के ब्रेकअप्स होते हैं शादियाँ खत्म होती हैं डिवोर्स होती हैं एक उनका फेसबुक पे एक उनका ट्विटर पे एक उनके अगर ब्लैकबेरीज उनके पास उस पर पूरी दुनिया को अनाउंसमेंट होती है कि उस वक्त उनकी क्या क्या फीलिंग्स हैं दिन में 582 दफा हाँ और फुल अपने आप और उस पर लोग पूछें क्या हुआ व्हाट हैपेंड आर यू ओके अच्छा ये बात समझने की ये है कि हम अपना ही तमाशा बनाते हैं हाँ किसी अच्छा बाकी लोग जो हैं वो तो दो दिन चार दिन छः दिन की एंटरटेनमेंट है उसके बाद अपनी जिंदगी में आप लेकिन एक बार तमाशा बन जाते हैं तो बेहतर ये कि ये चीज़ें ज़ाती होती हैं ज़ाती मामलात हैं उनको ज़ाती तरीके से निकाला तो उन लोगों के लिए हम ये बैठ के शो कर रहे हैं कि जो लोग रिलेशनशिप्स में हैं चाहे शादी हो चाहे मंगनियाँ हो चाहे निकाह हो होती हैं बदमजियाँ होती हैं चीज़ें बिगड़ जाती हैं टूट जाती हैं
लेकिन अपना तमाशा ना बनाओ, क्योंकि लोगों को तो मजे लगेंगे, लोग आपकी फुल एंटरटेनमेंट लगेंगी, वो आपका तमाशा, फिर वो 10-6 और यार तुम अच्छा, आपने मेरा आपका रिश्ता है टूटा, मैंने तमाम अंदर की बातें बताई आपको, अरे वो तो ऐसे वो ये करती थी, हाय हाय मेरे साथ सुनिए क्या, अच्छा हम आप तो आगे पता नहीं भटका, अब वो कहें अब उनको तो सब पता है आप क्या करती थी, उनको सब पता मैं क्या करता था, अब वो सारी जिंदगी आपका पीछे करेंगे वो बातें। यही पॉइंट है। कितने गाने याद आ रहे हैं मुझे, एक लोगों का गाना है कि वो यू नो आई लव यू टू मच शू एवर स्टार्ट लाइकिंग यू, वो है, और अभी वो याद आ गई आदमी जो कहता है, आदमी जो सुनता है जिंदगी भर वो सदाएं उसका पीछा करती है, तो हम जो कहते सुनते हैं ना जिंदगी भर वो सदाएं हमारा पीछा करती है। अच्छा ठीक है, और आप ये भी रियलाइज नहीं करते कि आपने एक पर्टिकुलर टाइम गुजारा है उस बंदे के साथ, तो लेट्स जस्ट रिस्पेक्ट द टाइम दैट यू हैड एंजॉयड विद ईच अदर, ठीक है यार, ये हां ये भी एक बड़ा क्रिटिकल फैक्टर है हमारा। आप रिस्पेक्ट फैक्टर क्यों खो देते हो? नहीं मुखाइन ने बड़ी अच्छी बात की कि मैं जब कहते मैंने एक अमाउंट जो है अपने दोस्तों को दे दिया है कि जब मैं निकलूं तो भैया रोना वोना नहीं, आना बैठना खाना खाना और मेरी अच्छी बातें याद करना, डोंट क्राई दैट आई डाइड, बी हैप्पी दैट आई लिव्ड, तो ठीक है वी आर नो लॉन्गर इन अ रिलेशनशिप, मैं आपको बर्दाश्त नहीं कर सकता, लेकिन जो हमने बस अच्छा लगा उसको तो करो ना, और हम वो सब बर्बाद कर देते हैं चंद हफ्तों के चंद दिनों के गुस्से में, अपना तमाशा गालम गलोच एक दूसरे को हर्ट दुनिया के सामने एक दम, वो नहीं करना चाहिए। तो माई एडवाइस टू वो लोग जिनकी रिलेशनशिप्स हैं अल्लाह आई मुदायम रखे, लेकिन अगर अनफॉर्चुनेट ऐसी सिचुएशन है तो अडल्ट हो यार मैच्योर। अच्छा मुझे एक क्वेश्चन है फैसल, मैं आपकी तरफ थ्रो करूँगी, अगर एक रिलेशनशिप एंड्स अप ठीक है, एक लड़का और एक लड़की को अगर आप कंपेयर करें, वाई इज़ इट ऑलवेज ईजियर कि जो मेल्स हैं दे मूव ऑन and it takes time for females, especially females, हर केस में मैंने देखा है कि females take longer to move on to a next relationship or in their life. I'm so glad that you said this. ये वही बात है कहना कि आप अपने heartbreak को you don't get over it. Why? आपको I guess आपको misery में मजा आता है, आपको misery में मजा आता है, आपको sympathy में मजा आता है, आपको attention seeking attention deficiency syndrome. Attention seeking है या is it easier कि वो एक मर्द के लिए दूसरी औरत की तरफ move on करना या एक औरत के लिए दूसरे मर्द को accept करना? Is it the acceptance also? वो मर्द तो बकरी के साथ तो नहीं आ रहा ना, वो तो एक औरत के साथ ही आ रहा, तो सारी situation मर्द और औरत दोनों involved है, लेकिन आप आगे ही नहीं बढ़ते ना, आप रोए चले जा रहे हैं भाई ये phone टूट गया। अच्छा नहीं रोते नहीं है, नहीं बिकॉज उन्होंने जो पिछले रिलेशनशिप में जो कुछ एक्सपीरियंस किया है उनको शायद ये डर भी होता है कि यार नेक्स्ट रिलेशनशिप में मेरे साथ ये होगा या नहीं होगा, तो इसलिए तो मैं कह रही हूँ कि उनकी तरफ से थोड़ी सी रेजिस्टेंस आती है कि नहीं आई डोंट वांट टू मूव ऑन टू अ नेक्स्ट रिलेशनशिप बिकॉज मुझे नहीं पता कि नुकसान किसका कर रही हैं आप अपना, तो फिर आपकी नादानी, तो फिर वो गारंटी है वो कंफर्ट लेवल औरत कहां से लाए, तो आदमी कहां से लाए, तो क्या शी कीप्स ट्राइंग टेस्टिंग इन डिफरेंट मेल्स, एक शादी के अंदर एक आदमी है उसको बुरी भी मिलती है, तो वो क्या मैं कंफर्ट में नहीं आई कंफर्टेबल, इट्स अ गैम्बल यार इट्स अ रिस्क, तो आदमी क्यों लेता औरत क्यों लेती है, तो आप मुझे बताएंगे कि आप लोग छोड़ देंगे, रोए जा रहे हैं नहीं रोना नहीं है, देखिए वही बात है हम अपनी तरफ से कंफर्ट लेवल या सिक्योरिटी चाह रहे हैं ना, आप उस डैमेज को छोड़ने को तैयार ही नहीं है ना, अब आप कह रही वो कंफर्ट लेवल वो सारी चीजें हां ठीक है वी डू हैंग ऑन टू पेन को, यू नॉट लेटिंग गो द यू नॉट लेटिंग द पेन गो, अच्छा एंड इवन इफ यू मूव ऑन टू द नेक्स्ट रिलेशनशिप स्पेशली फीमेल्स के केस में देखा तो हमेशा अपने पिछले एक्सपीरियंसेस जो है ना वो अपनी प्रेजेंट वाले रिलेशनशिप में डालते रहते हैं और उसमें हम ये रियलाइज नहीं करते कि जिस मर्द के साथ आए उसके साथ आप इनजस्टिस कर रहे हो, व्हाई यू कंपेयरिंग हिम विद द प्रीवियस रिलेशनशिप, हमें नई रिलेशनशिप में बिठा कर तो आप यू डोंट लेट गो ऑफ दैट पेन, और कसूर मुकम्मल तौर पे आपका है और नुकसान भी मैं बता दूं किसी का नहीं है, आप ही का है, आप अपना हाथ जला रही हैं। अच्छा उसमें एक और चीज़ मैं अर्ज करूँ मजाक के अलावा, औरतें ज़्यादा शोर मचाती हैं, ठीक है मर्द कम शोर मचाता है जब रिलेशनशिप बिगड़ती है, तो इस प्रोसेस में होता यह है कि सपोजिंग आपकी मिस्टर एक्स के साथ एक रिलेशनशिप थी, सही। वो ख़त्म हुई, अब आपने इतना रौला डाला उसका कि अब मैं शायद एक प्रॉस्पेक्ट था आपके लिए, मैं कहती यार ये तो औरत बोली है ये कल मेरा भी ये हशर करेगी और फिर मैं आपको अवॉइड करता हूँ, तो वो जो आपने वक्ती तौर पे अपना एग्रेशन निकाली जो भी आपने वेंट किया जो भी वजह है आपकी, लेकिन वो हर कोई गेज कर लेता ना आपकी यार इसका तो ये तो खतरनाक है, इसने तो ये कर देना उसने वो कर देना, अमूमी तौर पे होता है कि आप अजीज वकारब को बुरा भला कहते हैं, कहते हैं उसमें मेरे मर्द के तो दोस्त बुरे थे और उसके माँ बाप ने इन्फ्लुएंस किया उसको मुझे छोड़ने के लिए, तो फिर अगला जो है वो कहता है या वो उस बेसिस पे आपको गेज करता है ना, तो वही फुल सर्कल जो हमने कहा था कि ऐसी बातें ना करूं, वो जो कुछ आप कहेंगे वो जिंदगी भर आपके पीछे करेंगी बातें, और मर्द टिपिकली जो है वो चुप हो जाते हैं ऐसे मामले में।
I don't agree with that. That's typically tha. No, they never shut up. वो जाके औरत के बारे में बुराई करते हैं। बिल्कुल करते हैं। मैं कितने मर्दों को जानती हूँ जिन्होंने कितनों को जानती हूँ ये? अल्हम्दुलिल्लाह काफ़ी हैं, सोशल नेट पर काफ़ी बड़ा है, बट बहुत से मर्दों को मैंने देखा है जिनका रिलेशनशिप सक्सेसफुल नहीं हुआ है और दे वेंट अराउंड सेइंग ऑल सॉर्ट ऑफ बैड थिंग्स अबाउट देयर रिलेशनशिप और उस लड़की के बारे में। अच्छा, एक तो ये मैं कैरेक्टर असैसिनेशन भी हो जाती है ना फौरन जब आपका रिलेशनशिप एंड हो जाता है। ये मैं औरतों के लिए तो आप पैगाम दीजिएगा, लेकिन मर्दों को ये कहना चाहूँगा कि निहायत घटियापन है कि आप किसी औरत के बारे में कोई बातें, चाहे वो हकीकत भी हो ना, आदमी कोई मैं समझता हूँ, और अगर मैं नहीं कह रहा कि औरत कोई कमतर है या बस, लेकिन एक मर्द को ये जेब नहीं देता कि वो किसी औरत की कैरेक्टर असैसिनेशन करे या उसकी उसको ये कहे कि वो बद किरदार है या बदफाल, ये नहीं है, मर्द को जेब नहीं देता है। और मेरे साथ रिलेशनशिप में हमने हाँ, जो भी आपकी ये बातें जो अंदर की बातें होती हैं वो अंदर रहनी चाहिए, वो कभी बाहर, चाहे सच हो चाहे झूठ हो। रिस्पेक्ट फैक्टर अगेन फॉर द रिलेशनशिप एंड फॉर ईच अदर। Yes, respect for yourself. मैं किस किस्म का वाहियात आदमी हूँ कि मैं उसके बारे में एक औरत के बारे में बोलता कर रहा हूँ। चलो अगेन मैं कहूँगा कि ये सारी बातें अगर आप औरतों के पर्सपेक्टिव से कहना चाहें तो आप कहिए, मुझे नहीं पता औरतें किस तरह सोचती हैं इस मामले में। अच्छा, औरतें शायद आपस में दो लड़कियाँ अपनी इंटीमेट डिटेल्स शायद शेयर भी कर लेती हैं, मुझे नहीं पता। अगेन अपनी इंटीमेट डिटेल्स ऑफ ए रिलेशनशिप आप जो भी उसकी इंट्रीकेसी में आप डिस्कस करें, मर्दों को ये नहीं करना चाहिए क्योंकि औरत का एक पर्दा होता है। और आपस में दो मर्दों को बैठ के, चाहे वो मेरी एक्स वाइफ है चाहे एक्स कुछ भी है, मुझे उसकी जो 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 वो बातें हैं ना जो प्राइवेसी वाली बातें वो डिस्कस नहीं होनी चाहिए। लेकिन अनफॉर्चुनेटली आपने जो इस वक्त बात की है ना उसका ऑपोजिट होता है हमारी सोसाइटी में। अगर हम यकीन औरतें जो है वो बात नहीं करती हैं और अगर रिलेशनशिप बहुत कम हद तक करती हैं। मैं उस नेगेटिव एक्सपीरियंस में उल्टा है, मैं आपको किसी ऐसे मर्द को नहीं जानता जिसने ये किया हो, या शायद इसकी वजह है कि मेरे दोस्त अहबाब ऐसे हैं। दोस्त अहबाब आई थिंक मच्योर। मैं अपने लेवल ऑफ जो हमारे जो एज ब्रैकेट के लोग हैं ना, उनमें अक्सर ये देखा गया है कि जो मर्द जो होते हैं ना, द बॉयज, दे गो अराउंड सेइंग जो भी रिलेशनशिप उन्होंने किया है। कभी कम उम्र भी थे तब भी ये सब होता था, चलो हमारी उम्र हो गई, लेकिन तब भी मैं शायद वो एक क्लास थी, कल्चर था, एक जमाना था, जो भी था, मैं किसी मर्द मे बी आई एम रेफरिंग टू अ ग्रुप ऑफ बॉयज शायद वन पर्टिकुलर सेगमेंट, लेकिन होता है। और हमारे बीच कोई करेगी भी था, बाकी लोग कहेंगे यार ये बकवास नहीं कर रहे हैं, हम लोग सुनना नहीं चाहेंगे, इस बकवास को बंद करो। ठीक है, तो अगेन अनदर थिंग, आज लोगों के भी अगर कोई कर रहा है तो दूसरों को उसको रोकना चाहिए, इसमें चस्का मत लें, क्योंकि कल आपके बारे में ही होगा। ठीक है, चस्का मत लें, वो कोई गलती कर रहा है उसको वहीं रोकें कि देखो जुबान को काबू में रखो, अगर कोई ऐसी बात है दबाओ। तो ये खास ख्याल रखना है कि हमें ऑल फॉर किसी के बारे में नहीं बताना, क्योंकि आप अपने आप को भी एक्सपोज कर रहे हैं। ठीक है, और अगर आपके बारे में मैं कुछ कहता हूँ तो क्या अगली औरत नहीं कहेगी यार ये किस किस्म का आदमी? हाँ, अगर ये इसके लिए बोल सकता तो ये कल मेरे लिए भी ऐसा बोल सकता है या फला के लिए भी बोल सकता है। तो लाइकवाइज एक औरत अगर बोलती तो अगले सोचेंगे यार, अगले घर वाले, अगले खानदान वाले, अगले मर्द, यार ये तो बड़ी। अच्छा फैसल, ये भी देखा गया है कि स्पेशली वो लोग जिनका एक कॉमन ग्रुप ऑफ फ्रेंड्स होता है ना, उनके लिए मूविंग ऑन इज वेरी डिफिकल्ट। उसका क्या सलूशन आप देंगे? यार टफ है, लेकिन सलूशन बड़ा सिंपल है, लेकिन है टफ। डिस्कनेक्ट, आपको वो लोग छोड़ने पड़ते हैं। डिस्कनेक्ट ना, आप में से किसी एक को वो विरसे में देने होते हैं, या और मैं उन पे ये इम्तिहान नहीं है दोस्तों पे कि वो एक को चूज करें, लेकिन इफ यू एंड आई वर इन अ रिलेशनशिप और ये हमारे दोस्त हैं, जब तक हम इनसे मिलते रहेंगे ना वो बातें होती रहेंगी, राइट? ट्रू, क्योंकि जब भी हम बैठेंगे तो वो एक राम कथा चलेगी। अगर आप नए लोगों से मिलेंगे तो उनका ना तो इंटरेस्ट है, ना वो जानते हैं, ना वो कहेंगे हाँ यार तुम लोग तो कितने हैं, अच्छा उनको पता नहीं क्या है, वो आपकी जात में, उनको आपके माजी से कोई लगाव नहीं है। तो बेहतर है कि कम अज कम चंद माह के लिए, until you can get over it, आप नए लोगों से, और फिर आप उनसे भले मिलें लेकिन एज अ न्यू पर्सन मिलें, एज अ न्यू पर्सनालिटी, व्हेन यू आर कंप्लीटली आउट ऑफ, जब आपने आप वेंट कर चुके हैं बिल्कुल। और अनदर थिंग, वेंट ईमेल्स लिखिए अपने आप को, वेंटिंग ईमेल्स होती हैं, अगर आप रिहैब वगैरह में जाएं या ऐसे ग्रुप्स में जाएं जहां पे आपको हेल्प की जरूरत, अपने आप को मेल लिखें, वेंट कर लें, वीडियोस वेंट वीडियोस कहलाते हैं, वेंट वीडियोस बना लीजिए, उनको डिलीट कर दीजिए, रखिए मत, एक डेड अकाउंट में ईमेल कर दीजिए। देखिए एक बार लिख देते हैं ना जब, या बोल देते हैं तो वो गुबार निकल जाता है। हाँ, चाहे वो अल्लाह के सामने बैठ के हाथ उठा के बोल लें, चाहे तनहाई में कर लें, लेकिन जल्दी करो यार, ये जो खींचता है ना, और जल्दी से आप तंजन मजाकन आप कह रही थी, दो चार मिनट में निपटाओ,
क्योंकि जो हो गया ना वो हो गया है, तुम पास्ट को अंडू नहीं कर सकते। और शायद उसमें आपके लिए या जो दूसरा पर्सन उसकी कोई बेहतरी थी, which is why it never worked out. अब वो फेटलेस थी, वो भी छोड़ दीजिए। फेटलेस थी, मैं ऐसे बोली, you always एक पॉजिटिव नोट होता है जो आप सोचेंगे इस काम ये काम नहीं हुआ तो शायद इसमें मेरी बेहतरी थी। अच्छा, कभी-कभी बेहतरी नहीं दिखती तो मैं कहता हूं छोड़ो, बुराई आ गई। उस वक्त नहीं दिखती, बाद में दिखती। बुराई हो गई जी, हो गई ना, अब मैं क्या करूं। सलमत तारिक, अल्लाह उसे जिंदगी दे, सेहत दे, बेहतरीन कहता है कि यार जब मेरी स्पाइनल वो जो स्पाइनल इंजरी हो गई, अब मैं क्वाड्रिप्लेजिक बिस्तर पे लेटा हूँ तो मैं क्या करूँ, अब पड़ा पड़ा मर जाऊँ या उठूँ तो एक जरूर बैठा, तो अब हो गया ना, अब मैं क्या करूँ। अब मैं उसको उसके बारे में बातें करके सोच के क्या मिलेगा। और जब भी मेरे साथ जिंदगी में ये हुआ, लोग कहते हैं कि हाँ यार तुम दर्द छुपा रहे, मैं कहा भैया मुझे कोई दर्द नहीं, और मेरे तुम पागल हो, मैं कहा पागल की बात नहीं है ना भाई, यू हैव टू बी प्रैग्मैटिक, लॉजिक। और अगर आप उस लॉजिक से दिल को काबू नहीं कर रहे तो दिल तो पागल है, हाँ। वो तो डुबो देगा, हाँ। क्योंकि ये समझना कि मर्द को कोई तकलीफ नहीं, बेकार बात है, क्यों तकलीफ नहीं होती, हम भी इंसान ही है, औरत में आपको तकलीफ हुई है भाई, आपने एक रिलेशनशिप में इन्वेस्ट किया 20 साल, हाँ। अब वो रिलेशनशिप नहीं चल रही, और 20-30 साल इन्वेस्ट करते, अब नहीं चल रही तो क्या करें, अब अगले 20 साल उसके माता में गवा दो। अच्छा, लोग ये भी कहते ना कि नहीं वो जब कंपैरिजन होता है ना लोगों का जिनका रिलेशनशिप खत्म हो गया, नहीं अच्छा वो तो बहुत स्ट्रांग थी ना एज अ पर्सन, या वो बहुत स्ट्रांग था एज अ पर्सन, ये शायद थोड़ी सी वीक है, सेंसिटिव है, इस वजह से उसको टाइम रहेगा। कोई बंदा एक दूसरे से, मैं आपसे ज्यादा या आप मुझसे ज्यादा स्ट्रांग नहीं है, Absolutely. हम अपने अंदर सबसे ज्यादा स्ट्रांग इंसान है, और जब तक हम खुद नहीं चाहेंगे ना कि लेट्स मूव ऑन, नो आई विल नॉट लेट दिस बॉदर मी, आई हैव दिस डायरेक्शन, आई विल मूव ऑन। बेटी सिर्फ ये बात नहीं है, बात ये है कि अब ये फोन टूटा है ना मेरा, अब मैं इसको लेके हर लम्हा जो रो रहा हूँ मैं अपना मुस्तकबिल बर्बाद कर रहा हूँ, वही ना, एक और लम्हा गया, नाउ यू डैमेज योर फ्यूचर बिकॉज ऑफ योर पास्ट। अब ये जो इस वक्त 4:03 हुए, अरे जाया हो गया, अब मैं कभी दोबारा 2 जून 2009 के 4:03 दोबारा नहीं होंगे, अब मैं ये एक और लम्हा चलाएगी, अरे ये एक और लम्हा चलाएगी, आप जो ये रो रहे हैं वो मिनट गुजर गया यार, अब वो कभी जिंदगी में तुम्हारी वो गजरा लम्हा वापस नहीं आएगा, उसको जल्दी पकड़ो वक्त को और आगे निकलो, हाँ। उसको कब तक रो, लेट मतलब उसको अपनी पर्सनालिटी, अपना ऐसा इंसान उसको डैमेज नहीं करने दो, आप खुद रोकोगे कोई और आपके लिए वो चीज आके चेंज नहीं करेगा, ना वो आपको प्रोटेक्ट करेगा, ना वो आपको उसे निकालेगा, जब तक आप अपने दिमाग में खुद नहीं बोलोगे कि नहीं मैं इस चीज को बॉदर नहीं करने दूंगी, आई विल मूव आउट ऑफ दिस एंड आई डोंट हैव एन ऑप्शन। मेरी दोस्त है, मैं कुछ आता नहीं हूँ, इंटरनेट पर मेरी उनसे मुलाकात हुई अभी आने से पहले, वो एक ईमेल उनकी आ गई थी, उनकी जिंदगी में कोई डिलेमा चल रहा है, उनके मियाँ बीवी बच्चे हैं बीच में इन्वॉल्व, उनकी 2 दफ़ा शादी हो चुकी है एक कपल की, और उनकी सेपरेशंस डिवोर्सेस, मुझे बड़ी कॉम्प्लिकेटेड स्टोरी है, मुझे नहीं पता क्या है, लेकिन अब वो कह रही है 3rd time, मैं कह यार तुम स्टॉप इंसल्टिंग योरसेल्फ, आप 2 तलाकें कर चुके हैं, खुदा की पना क्या कर रहे हैं आप लोग, गेट आउट ऑफ इट, मूव ऑन। और वो लोग समझे कि भाई 2 तलाकें, वो टेक्निकल नहीं हो रहा हूँ कि इसमें टेक्निकली इसमें कॉम्प्लिकेशन है बड़ी, लेकिन ये कि वो बेड़ा गर्क कर रहे हैं दूसरी जिंदगी का, वक्त गुजरा जा रहा है, yeah. भाई अभी तो आप जवान हैं, आपकी उम्र है, सेहत है, उसको संभालो, आगे निकलो भाई, आप उसको ले पिटी जा रहे हैं, फिर वो आई थिंक हमारे जो लोग हैं ना वो फिर सोसाइटल जो वैल्यूज और जो प्रेशर्स आते हैं ना उससे भी लोग डर जाते हैं, नहीं अगर हमने ये कर दिया तो आगे लोग क्या कहेंगे, है ना ये वाला, जी जी बिल्कुल, दिस विल बी आवर टॉपिक, सोसाइटल प्रेशर, इसे करना आज के लिए जाते हैं, हालांकि लोग डिमांड कर रहे हैं कि हम जल्दी इस शो को खत्म करते हैं, लेकिन मैं समझता हूँ कि जब रिपीट नहीं करनी चाहिए बात जो हमने कहना, आई थिंक जो हमारे दोनों के इनपुट होते हैं हम दे देते हैं, अब आप लोग का है कि आप लोग थ्रू ईमेल्स या हमारे जो फेसबुक वॉल है आप वहाँ पे जाके कमेंट करें, अपने फीडबैक हमें दें कि आप लोग का क्या पॉइंट ऑफ व्यू है, इधर हम दोनों ने अपने एक्सपीरियंसेस के तौर पे बताया जो हम दोनों एज अ पर्सन सोचते हैं, प्लीज़ ये मत सोचिएगा कि हम बड़े टेक्निकल हो गए और आपने मेरे ऊपर अटैक कर दिया औरत जात पे और मैंने आपके मर्द जात पे अटैक कर दिया, दिस इज ऑल अबाउट अस, आवर पर्सनल एक्सपीरियंस, और कभी-कभी हम बातें बना भी लेते हैं, एक पॉइंट
اسٹیبلش کرنے کے لیے. ہم نے لائیو کرنے کی کوشش کی لیکن ہمیں مزہ نہیں آیا, اور ہم دونوں نے بات کی, ہم نے کہا وہ نہیں کریں گے کیونکہ وہ کالز وغیرہ ہم اتنے ڈسٹریکٹ ہو رہے تھے کہ بات نہیں ہو پا رہی تھی. تو لیکن اس کا اگر آپ کسی موضوع پہ بات کرنا چاہتے ہیں ایشا, میں بھی ہم لسٹ آف ٹاپکس اگر کہیں اناؤنس کر دیں ویب سائٹ پہ, ویل اناؤنس اٹ آن دی ویب سائٹ, اور شیڈیول بھی کر لیں گے کس دن کیا ہوگا. اگر کوئی اس میں پارٹیسپیٹ کرنا چاہے تو ضرور, لیکن درخواست ہے آپ پارٹیسپیٹ کر کے صرف اپنے اوپینینز مت دیجیے. جس چیز کو ہم دونوں کی بڑی شدت سے ہماری خواہش ہے کہ ہو سکے, اب ہمیں اپنی اسٹوریز ڈسکس کرنا پڑیں گی پاکستان میں. آج اپنی اسٹوری ڈسکس کرنی ہے, دونوں نے کی ہے, لیکن اس میں ایک اور چیز میں نے کرنی ہے کہ کسی کو جج نہیں کرنا, ہمیں کسی کی تکلیف کسی کی مزری کو مذاق نہیں بنانا, بیکاز آپ کو نہیں پتا کہ وہ بندہ کس چیز سے گزرا ہے. لیکن اپنی اسٹوریز شیئر کیجیے تاکہ اس سے لوگوں کو بھلا ہو, لوگ اس سے کچھ سیکھ سکیں. تھرڈ پرسن بھی نہیں سننا چاہتے, تھرڈ پرسن اسٹوریز میرے پاس بھی بہت ہے. یہ نہ کہیں کہ میں کسی نہیں, آپ کہیں میرے ساتھ کیا ہوا. اور پاکستانیوں کو اب یہ بات کھلنی پڑے گی کہ ہم اپنے واقعات کو بغیر کسی شرم جھجک کے ڈسکس کریں, تاکہ اس سے اگر آپ اپنی آئیڈینٹی انونیمس رکھنا چاہتے ہیں, دیٹس یور چوائس. اچھا, سیکنڈ ریکویسٹ, اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کا چہرہ نہ آئے تو آپ آڈیو بنا کے بھیجیے. یہ کامنٹس لکھیں, ضرور لکھیں, اس میں ہمیں کوئی روک نہیں ہے. یوٹیوب پہ کامنٹس ڈالیے, فیس بک ڈالیے, ہماری ویب سائٹ ڈالیے, لیکن وہ ایک ڈسکشن ہے. میری خواہش یہ ہے کہ آپ سب کے پاس کسی نہ کسی کا کوئی فون ہوتا ہے یا ویڈیو کیمرہ ہوتا ہے, جہاں پہ کیمرہ ہو سامنے رکھیے, کروڈ قسم کے رف قسم کے ویڈیو بنائیے اور وہ ہمیں دیں تاکہ ہم ان کو شوز میں شامل کر سکیں. آن دی ای میل ایڈریس جو آپ کی اسکرین میں آ رہا ہوگا آپ لوگ وہاں پہ ہمیں سینڈ کریے یا کانٹیکٹ کر لیں فور ڈیٹیلز. بالکل, لیکن ویڈیو رسپانسز ہمیں چاہیے, ہمیں ویڈیو آپ کی جو انٹرجیکشن چاہیے. ویڈیو نہ آپ کرنا چاہتے ہو چلیے آڈیو پہ آ جائیے, کم از کم آڈیو کیجیے. باقی جو ٹیکسٹ آپ کر رہے ہیں وہ کرتے رہیے, ضرور لکھیے, لیکن اس کو شو میں ہم شامل نہیں کر پائیں گے. کریکٹ. تو آج کے لیے اجازت لیتے ہیں, اگر کسی کو کوئی بات بری لگی ہو تو پتر اللہ خیر کر سی, اور کیونکہ ہمارا مقصد یہ نہیں تھا. حق بات میں تو بہت سی باتیں بری لگتی ہیں, اگر کوئی موضوع ایسا ہو جو آپ چاہتے ہیں بات کریں, ای میل کیجیے, اور شیڈیول ان شاء اللہ تو آپ پارٹیسپیٹ اس میں کرنا چاہیں تو ہمیں اپنا نمبر بھیج دیجیے, ہم آپ کو کال ان کر کے آپ کا اوپینین لے لیں گے. On this note, thank you.